शाहरुख जी आपकी फरमाइश पर एक प्यारा सा रिंगटोन लेकर आए हैं। ज़रा ध्यान से सुनिएगा। यदि आप लोगों को भी रिंगटोन बनवाना है तो अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले। तो चलिए सुनाते हैं इस प्यारा सा रिंगटोन को। शाहरुख जी कहाँ हैं? कॉल आया है आपका, कृपया कॉल उठाकर बात कर लें। किसी ने आपको बहुत ही ज़रूरी काम के लिए फ़ोन किया है। शाहरुख जी जल्दी से फ़ोन रिसीव करके बात कर लीजिए। मिस्टर शाहरुख जी प्लीज़ पिक द कॉल। जहाँ कहीं है जल्दी से फ़ोन उठाइए और बात कर लीजिए।